पहले इंस्टाग्राम के इस वीडियो को देखें, फिर पढ़ते हैं इसके फनी कमेंट्स। बाबू, तुम्हारा सबसे बड़ा सपना क्या है? मेरा सबसे बड़ा सपना तुमसे शादी करना और 2 बच्चे पैदा करना। और एक चीज बताऊं? हाँ? उन दोनों बच्चों को ना मैं बाहर का दूध पिलाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये तो पूरा मोहल्ले को पिला सकती है। तू क्या चीज है? क्या बात कर रहे हैं? इसकी गो भी खा लियो भाई। अच्छा, दूध दिखाओ, फॉलोअर्स बढ़ाओ। दूध पिएंगे हम तो दूध पिएंगे। माल पिएंगे हम तो माल पिएंगे, मंगरी कर भाटी में माल